किसी को मालूम नहीं पड़ना चाहिए कि हम लोग जा रहे हैं, वरना गुंडे पीछे पड़ जाए। किसी को पता नहीं चलेगा। मैंने सबको बोल दिया कोल्हापुर नहीं जा रहे। क्या है? अभी मजा आएगा ना भिड़ो। दुकालू यादव यहाँ पे आ चुके हैं। जय श्री राम भाई, मल्ला जय श्री राम। भाई मोलई हो की ओर नहीं जाएंगे हैं उधर। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। जीना है तो पीना है, 24 इंच के सीना है। जीना है तो पीना है, 24 इंच के सीना है। शिल्पा जूही बॉलीवुड के उर्मिला रवीना है। हमन हाँ आगे हमन चित्रकूट में, लेकिन यहाँ पानी एकदम गंदा है। कहा थे बस आ भी सकते तेकर से तिटरमन निराश हो गए है। नहीं नहान की करत इससे, लेकिन मोर तो मन नहा के भाई वहाँ का था मोला कूदे के मन लगी झरना भी कूद सकता हूँ, लेकिन डर लगते भाई जिंदा रहना। अभी और शादी नहीं हुआ है। मेरे साथ कुछ ऐसे लोगों की टीम है जिनमें से हर एक इंसान कमाल का है। हम साथ में दुनिया के कोने कोने में जाते हैं और मेरी नजरों में तो वही इस शो के असली हीरो हैं। हर माहौल में काम करते हैं और हमेशा मेरा साथ देते हैं। कमाल। छोड़ा है जहान नीचे मैं तुम्हारे, अब हूँ हवाले हवा। अब दूर दूर लोग बाग मीलों दूर ये वादियाँ, धुआं धुआं तन हर बदली चली आती है छूने। पर कोई बदली कभी कहीं कर दे तन गीला, ये भी ना हो। किसी मंजर पर मैं रुका नहीं, कभी खुद से भी मैं मिला नहीं। ये गिला तो है मैं खफा नहीं। शहर एक से गांव एक से लोग एक से नाम एक। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। झटका जरा सा महसूस हुआ, एक लाइफ की गाड़ी ने कस के मारा ब्रेक। हो रहा है क्यों कंफ्यूज मेरे दिल, मशवरा मेरा। गैस टंकी लेके जा रहे 2 किलोमीटर हो गया, हालत खराब हो गया। गलती से मिस्टेक यही उम्र है कर ले, गलती से मिस्टेक यही उम्र है कर ले, गलती से मिस्टेक बेटा। छोटू मत की पानी में दाना है। अबे चल बे, डिस्कवरी वाले में तो मुतेल पी देते, पानी नहीं पी सकते तो जंगल। अबे पी साली जा, तू पियो रे। देखो रे जी। आदिवासी जंगल रखवाला रे, आदिकालसी जंगल में रह जया। आदिवासी जंगल रखवाला रे,
हमर तो भागेच में माया ने लिखा है। सिर्फ माया करेल जानथन। एक बात कहो रानी, मैं तो जंगल हसन चाहे। हम छत्तीसगढ़िया मन ना जंगल हसन कटा जाथन कखरो माया में। तो सुनो संगवारी हो, दुर्ग से आए हुए यात्री लोग कृपया ध्यान दे, उनका गैस सिलेंडर लुड़ुंग लुड़ुंग हल रहा है, तो इसका ना हलाए। ऐसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। हम ऐसी ऐसी जगहों पर गए हैं जहाँ इंसान का जिंदा रहना मुश्किल था। ये काम आसान नहीं है, लेकिन हर जगह खतरा है। शो के असली हीरो हैं, हर माहौल में काम करते हैं और हमेशा मेरा साथ देते हैं। कमाल। आप मन देख सकते हो, हमन गैस सिलेंडर ला हलावत। बोलिए मेरे शब्द, श्री रामचंद्र की जय जय। हर रखे तीर कमान, दुनिया वाले जानू हम तो आदिवासियान। संगवारी हो, हम दंतेवाड़ा पहुंच चुके हैं, जो कि आमा पेड़ मिले, आमा मिल गए है, आमा पेड़ मिल गए है। तो एकदम का नामा गिरे, यहाँ देख सकते हो भूत का इतना फरे, इतना पक्का है, वहाँ का सब मजा आ गया। चलो मारे पूरा गिनना चाहिए। हाँ तो संगवारी हो, हम निकल गए हैं दंतेवाड़ा ले। ड्राइवर ढोलका गणेश हमारे साथ बैठे। साहू जी आप मन का कहा चाहते? हाँ ये माननीय सरपंच महोदय जी, जय श्री राम भाई मल्लन। हाँ ये हमारे उप सरपंच माननीय श्री। हाँ ये बाकी सदस्यगण पंच में आहे, नल वाले बाबल भी करके रहा ना। तो हमन आगे आप मतलब मिलबो आके थे ढोलका गणेश में जाके कभी पाए। जय श्री राम। दुर्गा वाले बना भारत माता की, भारत माता की। चलो ढोलका गणेश में जगना है, चलो जल्दी जल्दी चलो। बाबा भैरमाय आया मजो दंते सई बाबा भैरमाय भाई दंडकार भाई निद्रावती सुंदर मजो तुमके शरण शरण आय, तुमके शरण शरण आय। मैं आय बस्तर जिला जो आदिवासी पीला, मैं आय बस्तर जिला जो आदिवासी पीला। बैला नीला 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 बैला नीला। सबके हालात खराब हो चुके हैं। हाँ हालात खराब हो गए, आप देख सकते हो। अमन खाए मुनगल चुचर आए बेटा छत्तीसगढ़ के बस्तर। यही सोचा शहर जाऊं, कुछ नाम मैं कमाऊं, भीड़ में गुम थोड़ा गुम। मैं फ्लाइट में उड़ाता रहूँ और फ्लाइट क्रैश हो गए तो ज़बरदस्ती अभी पैराशूट ले कूदे हो, और पैराशूट रन फट गए। और मोर साथ 4-5 जन बच्चे मन फंसे हुए हैं। टीकर भर में यहाँ खाए पिए खो जाता हूँ। आप मन देख सकते हो, ये है घी कांदा इला लगाबो हो जाऊं तो शहर कहलाऊं, पर तेरे सिले की हवाएं रोक ले मुझे। सारे ही मर्ज की दवाएं हाँ मिले मुझे।
कैसा जादू है तेरे बस्तर में, कैसा जादू है तेरे बस्तर में, कैसा जादू है तेरे बस्तर में, कैसा जादू है तेरे बस्तर में। अच्छा गुलाय बाटे जतर अच्छा बाटे जतर खतर डोंगरी गुड़ा घाटी खल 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 बहुत जाए आया इंद्रावती काय सुंदर बहुत जाए आया इंद्रावती ये दे बस्तर जय हो जय हो जय हो जय हो दंते श्री दाई जय हो, जय हो जय हो जय हो जय हो दंते श्री दाई जय हो, जय हो जय हो जय हो जय हो दंते श्री दाई जय हो, जय हो जय हो जय हो जय हो दंते श्री दाई जय हो, ए दंते श्री दाई दंते श्री सीधा साधा मैं हवा रंगीला तोरे खातिर गोरी हवा अकेला चले बिचु कान रसीला जाऊना रे आगे बाती बारे नागे बानी बारे आगे मेरे हो आगे बाती बारे नागे बानी बारे आगे मेरे ये भाई जीवा जावे मुझे जाते मोला ज्वलल्ललाट पट्ट पावके किशोर चंद्रशेखरे रति प्रतीक्षणं मम। कौन है वो कहाँ से वो आया चारों दिशाओं में तेज सा वो छाया उसकी भुजाएं बदलें कथाएं भागीरथी तेरी तरफ शिव जी चले देख जरा ये विचित्र माया। जानवर काजल लेना है जी होठ के लाली जी पाउडर बिजली टूटा
कैसे भोला बे मोला माया करथा मैं तोला, कैसे भोला बे मोला माया करथा मैं तोला, कैसे रोवत है मोला छोड़ देवे। मैं भैया दीवाना तो प्यार के मारा रे